बात करेंगे एम्ब्रोडिल एफ सिरप के बारे में। और अरिस्टो का आता है, प्राइस की बात करूं तो आपको 39 रुपये का पड़ जाएगा, जिसमें एम्ब्रोक्साल और सालबुटामॉल रहता है। सालबुटामॉल आपके कफ को निकालने में आसानी करता है, खिंचाव नहीं होने देता। एम्ब्रोक्साल आपको खांसी से राहत दिलाता है, बहुत ज़्यादा तो नहीं बट हल्की फुल्की अगर सर्दी हुई है तो उसमें बहुत अच्छा काम करता है। और इसके डोज की बात करूँ तो एडल्ट डोज है 10 ml सुबह में, दोपहर में और रात में। जो 12 साल से ऊपर हैं, 12 साल से जो नीचे हैं, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें कितना इसको डोज देना है। जो आपको बहुत ज़्यादा खिंचाव हो रहा है, खांसी हल्की फुल्की आ रही है, तो उसमें एम्ब्रोडिल यस बहुत अच्छा फ़ायदा करता है।